السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما قيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آج کی ہماری نشست جو ہے وہ روزے کے تعلق سے ہے کہ روزوں میں کیا چیز کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے، کن چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کن چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا. سب سے تو پہلی بات یہ ہے کہ ماہ رمضان المبارک میں بلا وجہ روزہ چھوڑنا نہیں چاہیے، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ماہ رمضان میں جس نے روزہ چھوڑ دیا پھر وہ پورا زمانہ پوری زندگی بھی روزے رکھتے رہے تب بھی ماہ رمضان کے اس ایک روزے کے برابر نہیں ہو سکتا. تو بلا وجہ شرعی کسی بھی بندے کو روزہ ترک نہیں کرنا چاہیے، اگر اس کے پاس کوئی وجہ شرعی ہو، یا وہ مسافر ہو، یا اسے کوئی پریشانی ہو، کوئی مرض ہو، بیماری ہو، تو پھر اس صورت میں بندہ روزہ چھوڑ سکتا ہے. اور پھر وہ جب صحت یاب ہو جائے، جب اچھا ہو جائے، تو پھر وہ اس روزے کی قضا کرے گا. جب ہم ماہ رمضان المبارک میں روزہ رکھتے ہیں تو بہت سی چیزیں جو ہم نہیں جانتے اور وہ کر بیٹھتے ہیں، پھر اس کے بعد مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ روزہ رہا یا نہیں رہا، ٹوٹ گیا یا نہیں ٹوٹا. بعض افراد تو ایسے بھی ہوتے ہیں کہ روزہ نہیں ٹوٹا لیکن یہ سمجھ کر کہ روزہ ٹوٹ گیا وہ کھانا پینا شروع ہو. ماہ رمضان المبارک میں جب ہم روزہ رکھے تو سب سے پہلی بات ہے کہ ہم نیت کر لیں، چاہے رات سے نیت کریں صبح صادق سے پہلے پہلے، یا پھر زوال سے پہلے پہلے تک بھی اگر کوئی بندہ نیت کر لیتا ہے تو اس کا روزہ صحیح ہوگا. ماہ رمضان مبارک روزہ نظر کا، یہ تین روزے ایسے ہیں کہ جس میں اگر کوئی بندہ رات سے نیت کر لے تو کافی ہے، اور اگر وہ زوال سے پہلے پہلے بھی نیت کرتا ہے تب بھی کافی ہو جائے گا. اور زوال سے پہلے کا مطلب یہ کہ زحوہ کبریٰ سے پہلے. زحوہ کبریٰ کہتے ہیں کہ جب سورج بالکل ہمارے سروں پر ہو، نصف شرعی سے کہتے ہیں، نصف النہار. تو یہاں سورج آئے اس سے پہلے پہلے اگر بندے نے نیت کر لی تو اس صورت میں اس کا روزہ درست ہو جائے گا. بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص فجر میں سحری کے وقت نہ اٹھا اور اب اسے روزہ رکھنا ہے ماہ رمضان کا، تو اس پیا نہ ہو، نیت کر لے تو اس کا روزہ ہو جائے گا. جب روزہ ہو گیا، روزہ شروع ہو گیا، تو اب اس کے لیے کھانا پینا، جماع وغیرہ، یہ ساری چیزیں جو ہے منع ہو جائے گی. اگر وہ روزے میں غلطی سے کھا پی لیتا ہے، ابتدان یہ حال ہوتا ہے کہ بندے کو روزے کی عادت نہیں تھی، اب ماہ رمضان میں روزہ رکھنا شروع کیا تو دوپہر میں، دن میں کبھی غلطی سے کچھ کھا لیا یا کبھی غلطی سے کچھ پی لیا، تو غلطی سے کھانے پینے کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، وہ روزہ برقرار رہے گا. البتہ جن لوگوں نے دیکھا اسے کھاتے پیتے تو اسے انہیں بتانا ضروری ہے، واجب ہے ان پر کہ وہ اسے یاد دلائیں کہ تو روزہ دار ہے. اور اس میں بھی تھوڑی سی جو ہے کیفیت یہ ہو کہ تھوڑی سی رخصت یہ دی جاتی ہے کہ اگر ہم یہ دیکھیں کہ کوئی کمزور بندہ ہے، بہت کمزور ہو چکا ہے اور اس کی حالت خراب ہو گئی ہے، تو کہتے ہیں کہ کھا لینے دیا جائے، اس کے بعد اسے بتایا جائے کہ تیرا روزہ ہے. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں
इस तरह के मौके आते तो सहाबा एक दूसरे को याद दिला देते थे, और सरकार ने फरमाया कि अगर कोई कमजोर हो, बूढ़ा शख्स हो या कोई कमजोर हो, तो फिर उसे खा लेने दिया जाए कि ये अल्लाह ने उसे खिला दिया, ये अल्लाह तबारक तआला ने उसे खिला दिया। ऐसे बहुत से मौके आए कि जहां सहाबा से गलती हुई, गलती से खा लिया और सरकार की बारगाह में पूछा तो सरकार ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने तुझे खिलाया, तेरा रोजा बरकरार रहा। तो गलती से अगर किसी ने खा पी लिया तो उस सूरत में उसका रोजा बरकरार रहेगा, रोजा टूटेगा नहीं। इसी तरह से हमने अगर उसे देखा और अगर वो कमजोर हमें लगता हो तो खा लेने दिया जाए, अगर कमजोर नहीं है और गलती से खा रहा है तो हमें उसे याद दिला देना, फौरन याद दिला देना, ये वाजिब है। अब जब बंदे को याद दिला दिया, अगर लुकमा वो मुंह तक ले जा रहा था तो वहीं से छोड़ दे, अगर वो लुकमा फिर भी जाने दिया, उसने खा लिया, तब तो फिर रोजा टूट जाएगा। और अगर उसने मुंह में रखा और हमने याद दिलाया तो वो अगर उसने मुंह में से लुकमा निकाल देना, उस पर जरूरी है, वाजिब है, अगर उसने निकाल दिया तो रोजा बरकरार रहा, लेकिन याद दिलाया उसके बावजूद भी उसने वो लुकमा अंदर जाने दिया तो इस सूरत में भी उसका रोजा टूट जाएगा, और दोनों सूरतों में उस पर रोजे की एक कजा लाजिम आएगी, कफारा लाजिम नहीं आएगा, सिर्फ रोजे की एक कजा लाजिम आएगी। तो ये गलती से खा पी लेने से रोजा नहीं टूटता। और इसी तरह अगर हम वजू कर रहे हैं और गलती से पानी अगर चला गया, हलक के नीचे उतर गया, तो उस सूरत में रोजा टूट जाएगा और उस पर एक कजा लाजिम आएगी। तो हम वजू करें तो वजू में बहुत ज्यादा गरारा नहीं करना चाहिए, चाहे वजू करें चाहे गुस्ल करें तो मुबालगे के साथ हमें गरारा नहीं करना है। इसी तरह मुबालगे के साथ हमें नाक में पानी भी नहीं चढ़ाना है, बल्कि हम हल्का सा नाक में पानी चढ़ाएं, इसी तरह कुल्ली करें, और ये एहतियात रखें कि गले में या नाक में, यानी कि नाक में चढ़ाते वक्त दिमाग में पानी ना चढ़ जाए। अगर नाक में पानी चढ़ाते वक्त अगर पानी दिमाग में चढ़ गया तो रोजा टूट जाएगा, अगर कुल्ली करते हुए अगर हलक के नीचे पानी उतर गया उस सूरत में भी रोजा टूट जाएगा, और दोनों सूरतों में उस बंदे पर रोजे की कजा करना लाजिम आएगा। इसी तरह से माह रमजान मुबारक में अगर किसी शख्स ने अपनी बीवी से जानबूझकर हमबिस्तरी की तो उस सूरत में तो, या खाया पिया जानबूझकर अगर खाया या पिया या अपनी बीवी से हमबिस्तरी की, तो इस सूरत में उसका रोजा टूट भी जाएगा और उस पर कफारा भी लाजिम आएगा। और ये कफारा क्या है? 60 रोजे रखना पैदर पे, मुसलसल लगातार, बिल्कुल पैदर पे का मतलब होता है मुसलसल लगातार, यानी दरमियान से एक भी रोजा छूटना नहीं चाहिए। एक से रोजा रखना शुरू किया तो 1, 2, 3 लगातार 60 रोजे रखने हैं। अगर बाय चांस किसी ने 58 रोजे रख लिए और एक रोजा छोड़ दिया तो फिर असर नौ पहले से गिनती शुरू करेगा, 1, 2, 3, 4 से फिर से रोजा रखना शुरू करना पड़ेगा। तो ये मुसलसल 60 रोजे रखना यह है कफारा। अलबत्ता इसमें औरतों का मसला थोड़ा सा डिफरेंट है, थोड़ा सा अलग है कि औरतों को हर महीने जो माहवारी आती है, पीरियड आते हैं, तो उसमें वो पीरियड के दिन जो है वो शुमार नहीं किए जाएंगे। पीरियड से पहले जो उसने रोजे रखे और पीरियड के बाद जो उसके रोजे रहेंगे ये सब शुमार किए जाएंगे, उतने बीच के जो अय्याम हैं वो छोड़ दिए जाएंगे। तो बहरहाल अगर किसी ने जानबूझ कर खाया पिया या जिमा किया अपनी बीवी से सोहबत की, इस सूरत में रोजा टूटेगा, साथ में कफारा भी लाजिम आएगा और कजा भी लाजिम आएगी, यानी कि 60 रोजे मुसलसल और एक रोजा कजा, इस तरह उसे 61 रोजे रखने लाजिम आएंगे। ये 61 रोजे अगर किसी बंदे ने रखे और ये मुतय्यन नहीं किया कि पहला रोजा कजा का है या आखिरी रोजा कजा का है, तब भी 61 रोजे रखने से उसका कफारा और कजा अदा हो जाएगा। अगर किसी शख्स ने जो है गलती से कोई चीज खा पी ली तो रोजा नहीं टूटता है, लेकिन जानबूझकर अगर उसने खाया पिया तो रोजा टूटेगा और कफारा लाजिम आएगा। लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं कि जिससे रोजा टूट जाता है लेकिन कफारा भी लाजिम नहीं आता। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स ने यानी कि मक्खी उसके मुंह में चली गई या किसी ने कोई चीज फेंकी और वो उसके मुंह के अंदर चली गई और हलक में उतर गई तो रोजा तो टूट जाएगा, लेकिन उस सूरत में उस पर कफारा लाजिम नहीं आएगा। मुंह में अगर उसने खुद मक्खी डाली और निकल गया तब तो फिर रोजा टूटेगा, लेकिन अगर बात कर रहा था और मुंह में मक्खी या मच्छर वगैरह चला गया और उतर गया तो उस सूरत में भी रोजा नहीं टूटेगा। इसी तरह अगर घरों में हम यानी कि अगरबत्ती वगैरह जलाते हैं और उसका धुआं हमारे अंदर आता है तो इससे भी रोजा नहीं टूटता। रमजान में अगरबत्ती जलाने में भी कोई हर्ज नहीं है। बहुत से लोग ये समझते हैं कि माह रमजान में अगरबत्ती नहीं जला सकते वरना रोजा टूट जाएगा, हालांकि अगरबत्ती जलाने में कोई हर्ज नहीं,
नहीं है, उसका धुआं हमारी नाक के जरिए अंदर जाएगा तब भी इसमें कोई हर्ज नहीं है। अलबत्ता अगर कोई अगरबत्ती के पास जाकर उसका धुआं अपनी सांसों में खींच कर मुंह के जरिए चाहे नाक के जरिए खींच कर अगर अंदर लेता है तो उस सूरत में उसका रोजा टूट जाएगा और उस पर कफारा उस पर कजा लाजिम आएगी। इसी तरह से अगर कोई शख्स जो है इंजेक्शन वगैरह लेता है, यानी कि अगर उसे इंजेक्शन की जरूरत हुई और अगर उसने इंजेक्शन लिया तो इंजेक्शन लेने से भी फुकहा फरमाते कि रोजा नहीं टूटता। बाज़ फुकहा ने फरमाया कि अगर उसकी दवा ये सिर्फ रगों में जाती है तो रोजा नहीं टूटेगा, लेकिन इंजेक्शन में अगर सिर्फ दवा लेता है तब तो खैर है, लेकिन अगर उसने कोई ताकत का इंजेक्शन लिया या ग्लूकोज वगैरह का बॉटल चढ़ा तो उस सूरत में रोजा टूट जाएगा, और अगर दवाई वगैरह का इंजेक्शन है तो रोजा नहीं टूटेगा। इसी तरह से अगर कोई बंदा जो है ताकत के लिए कोई दवा का इस्तेमाल करता है तो उस सूरत में भी इंजेक्शन के जरिए भी उस तरह की दवा ली गई तब भी रोजा उसका टूट जाएगा और उस पर कफारा लाजिम आएगा। और अगर कोई शख्स खून वगैरह देता है, यानी कि खून निकाला, जख्म लगा, खून निकल गया, तो उस सूरत में रोजा नहीं टूटता। और अगर उसने यानी कि पीछे के मकाम से जैसे कि दवा ली जाती है वो दवा ली, या ये कि उसने सर में यानी कि कान में या नाक वगैरह में दवा डाली तो उस सूरत में दवा डालने से रोजा टूट जाएगा, चाहे नाक में डाली हो चाहे कान में डाली हो या पीछे के मकाम से पाखाने के मकाम से अगर उसने दवा चढ़ाई, इन तमाम सूरतों में भी उसका रोजा टूट जाएगा। इसी तरह से अगर कान वगैरह में उसने तेल डाला तो रोजा टूट जाएगा, अलबत्ता कान में पानी गया तो रोजा नहीं टूटेगा। तेल या दवा डालने से कान में अगर तेल या दवा डालता है तो रोजा टूटेगा, लेकिन अगर पानी चला जाता है या डालता है तो उस सूरत में रोजा नहीं टूटेगा। इसी तरह से एक यानी कि मसला, हालांकि इसकी कोई जरूरत अब पेश नहीं आती, कि अगर कोई बंदा जो है कोई चीज बांध कर, गोश्त की बोटी है या कोई भी चीज बांध कर अगर वो हलक के अंदर डालता है और पेट के अंदर तक ले जाता है और फिर उसका सिरा उसकी रस्सी बाहर उसने पकड़ी हुई है और ऐसा डालकर फिर उसने अगर खींच लिया तो उस सूरत में भी अगर कोई उसका टुकड़ा अगर अंदर रह नहीं गया तो रोजा नहीं टूटेगा, अगर रह जाएगा तो रोजा टूट जाएगा। तो ये यानी कि रोजे के अंदर हमें ये एहतियात बरतनी है कि हम जानबूझकर कुछ कोई चीज अंदर ना लें, अंदर जाने से कोई भी चीज अंदर जाएगी चाहे वो दवा हो या खाना पीना हो तो उस सूरत में रोजा टूट जाएगा। इसी तरह से अगर कोई शख्स जो है उसे दिन में एहतिलाम हो जाता है तो उससे रोजा नहीं टूटता, अगर कोई बंदा सोया था और बुरा ख्वाब आया या ऐसे ही एहतिलाम हो गया तो उस सूरत में उससे रोजा नहीं टूटेगा। इसी तरह से अगर किसी शख्स को उल्टी हुई, कह हुई उसे यानी कि उल्टी हो गई, अगर उसने अपनी उंगली वगैरह डालकर जानबूझकर कह की है उस सूरत में तो रोजा टूट जाएगा, उस पर कजा लाजिम आएगी, लेकिन अगर उसने जानबूझकर नहीं की है बल्कि खुद से हुई है तो उस सूरत में रोजा नहीं टूटेगा। हाँ, अलबत्ता उसने यानी कि उसकी मुंह भर कर यानी बहुत ज्यादा कह आई और वो कह अगर उसने वापस लौटाई, थोड़ा बहुत वापस चला गया है ना, थोड़ी सी बाहर की, थोड़ा वापस अंदर जाने दिया तो उस सूरत में भी उसका रोजा टूट जाएगा, चाहे जानबूझकर की हो चाहे खुद से आई हो। लेकिन अगर मुंह भरकर आई, अगर मुंह भरकर का मतलब ये होता है कि वो अपने मुंह में उसे रोक ना सके, इतनी ज्यादा हो कि मुंह के अंदर वो रोक ना सके और यानी कि बिला इख्तियार मुंह खुल ही जाए, निकल ही जाए। ये जिन्हें उल्टी होती है उन्हें पता होता है कि मुंह भर कितनी होती है और कम कितनी, कम इतनी होती है कि अगर आई तो मुंह में आई है और हम उसको मुंह के अंदर जमा कर सकते हैं, लेकिन मुंह भर इतनी आती है कि आई अब मुंह बंद कर ही नहीं सकते, वो यानी कि बाहर निकल ही जाएगी। तो ये मुंह भर कर अगर कह आई है या कम कह आई, लेकिन अगर वापस उसने खुद से लौटा दी उस सूरत में रोजा टूट जाएगा, उस पर कजा लाजिम आएगी। लेकिन अगर मुंह भर कर नहीं आई है तो उस सूरत में जो है अगर थोड़ी सी आई और उसने यानी उसकी थोड़ी सी आकर लौट गई, उसने लौटाई नहीं बल्कि थोड़ी सी लौट गई, तो उस सूरत में उसका रोजा यानी कभी कभी ऐसा होता है कि थोड़ी सी खैर जो है मुंह तक आती है फिर वापस चली जाती है तो उस सूरत में भी रोजा नहीं टूटेगा। और जानबूझकर अगर वो कह करेगा तो उस सूरत में रोजा टूट जाएगा, और अगर खुद से होती है वॉमिटिंग कह वगैरह उल्टी तो इस सूरत में रोजा नहीं टूटेगा। ये हमें खास ख्याल रखने की जरूरत है कि लोगों को वॉमिटिंग होती है खासतौर पर जब सुबह में अंडा वगैरह खाया हो तो उसके बाद डकार वगैरह आती है और फिर थोड़ा सा मुंह में आ भी जाता है, और ये अगर उल्टी होती है तो बंदा समझता है कि रोजा टूट गया और उस सूरत में फिर वो जो है आगे फिर खाने पीने लगता है। हालांकि ये मसला याद रखने की जरूरत है कि जिसका रोजा टूट जाए
उसे भी चाहिए कि वो बाकी का दिन जो है वो रोजे की तरह गुजारे। ये नहीं कि अगर रोजा टूट गया तो अब बाकी का दिन जो है खा पी कर आराम से गुजारे, ऐसा ना हो, बल्कि बाकी का दिन भी उसे चाहिए कि वो रोजे ही की तरह गुजारे। तो बहरहाल वॉमिटिंग से रोजा, अगर खुद से वॉमिट हुई हो तो रोजा नहीं टूटता है। इसी तरह से अगर किसी यानी कि कोई शख्स धूल मिट्टी वगैरह उसके अंदर जाती है, अगर कोई चक्की में आटा पीसने का काम करता है तो आटा वगैरह उड़कर उसके अंदर जाता है तो उस सूरत में भी उसका रोजा नहीं टूटेगा। धूल मिट्टी उड़ने से या धुआं यानी कि धुआं होने से, या ये कि आटा वगैरह उड़ने से जहाँ चक्की वगैरह में काम करता है या वो मार्बल वगैरह का काम करता है और उसका जो है पाउडर वगैरह उड़ता है या इस तरह का कोई भी चीज वो खुद से उड़ता है तो इससे रोजा नहीं टूटेगा। इन सारी चीजों से रोजा नहीं टूटेगा सिवाय इसके कि वो खुद से ये सारे काम करे, यानी कि खुद से वो जहां धुआं उड़ रहा है वो खुद से अपने मुंह के अंदर अगर खींचता है तो रोजा टूट जाएगा। इसी तरह से अगर सिगरेट है या हुक्का वगैरह है, अगर वो रमजान में रोजे के दरमियान वो अगर पिएगा तो उस सूरत में उसका रोजा टूट जाएगा। अगर वो ये अगरचे वो ये समझता हो कि मैं अंदर नहीं ले जाता हूं, सिर्फ मुंह तक ले जाकर निकाल देता हूं, उस सूरत में भी रोजा टूट जाएगा और उस पर कफारा भी लाजिम आएगा। अगर किसी ने इस तरह रोजा तोड़ा तो उस पर कफारा और कजा दोनों लाजिम आएंगे। इसी तरह से गुटखा तंबाकू वगैरह अगर कोई बंदा खाता है तो या गुल वगैरह करता है तो इससे भी रोजा टूट जाएगा और उस पर कफारा भी लाजिम आएगा। तंबाकू की कोई भी प्रोडक्ट अगर वो यूज करता है, जैसे कि बास इलाकों में जो है वो तबकीर वगैरह इस्तेमाल होती है या गुल वगैरह इस्तेमाल करते हैं दांतों पर घिसने के लिए और उससे थोड़ी देर मुंह में रख छोड़ते हैं और उसके बाद थूक देते हैं, तो अगरचे वो अपनी यानी कि सोच में ये कि मैं तो चबाकर थूक दूंगा, मैं जरा भी निगलूंगा नहीं, लेकिन फिर भी इस तरह से चबाकर यानी थूक दे फिर भी उसका रोजा टूट जाएगा, इसलिए कि उसके जर्रात जो है वो हलक के अंदर नीचे उतरने के बिल्कुल एहतमाल ही नहीं बल्कि इम्कानात मौजूद है। यकीनी तौर पर थोड़े बहुत जर्रात तो हलक के नीचे उतर ही जाते हैं। तो तंबाकू पान और इस तरह की चीजें, गुल वगैरह या तबकीर वगैरह, ये सारी चीजें इस्तेमाल करने से रोजा जो है वो टूट जाएगा। कोलगेट वगैरह का इस्तेमाल जो है वो रोजे में मकरूह है कि उसमें अगर हम उसे भी करेंगे तो उसका भी टेस्ट है वो हमारे मुंह में आएगा और फिर वो थूक के साथ नीचे हमारे हलक के नीचे उतरेगा तो उससे भी रोजा टूट जाएगा। अब अगर कोई बंदा सिर्फ यानी बगैर टेस्ट का, अगर कोई बगैर टेस्ट का कोई यानी कि कोई ऐसी ट्यूब हो या ऐसा कोलगेट हो कि जिससे उसमें टेस्ट बिल्कुल ना हो और वो करके बिल्कुल सारा थूक देता हो, कुल्ली कर देता हो, तो उस सूरत में उसका रोजा नहीं टूटेगा। लेकिन सबसे बेहतर ऑप्शन जो है वो ये है कि मिसवाक करे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है और सरकार हालत रोजा में भी मिसवाक फरमाया करते थे, तो मिसवाक करने से रोजा नहीं टूटता और मिसवाक करना चाहिए। मिसवाक के और भी बहुत से फायदे हैं लेकिन जो है अल्लाह के रसूल की सुन्नत है। सबसे बड़ी बात यह कि ये अल्लाह के रसूल की सुन्नत है और सरकार हालत रोजा में भी मिसवाक किया करते थे, तो हमें रोजे की हालत में जो है मिसवाक करने की इजाजत है और हम मिसवाक कर सकते हैं। बाज लोगों में ये बात मशहूर है कि जवाल से पहले तो कर सकते हैं, दोपहर के बाद मिसवाक नहीं करना चाहिए, तो ऐसा भी ऐसी कोई बात नहीं है। हम पूरा दिन कभी भी मिसवाक करना चाहें तो मिसवाक कर सकते हैं। इसी तरह से अगर किसी शख्स ने यानी कि कोई शख्स है कि जिसे ये ख्याल हुआ कि अभी वक्त है, अभी नहीं हुई, या तो उसका यानी कि उसकी घड़ी पीछे हो गई थी, या ये कि गलती से ऐलान ये हो गया यानी ऐलान नहीं हुआ, या माइक बंद था तो उसने आवाज नहीं सुनी, या जो भी हाल हो, बहरहाल उससे लगा कि अभी तो माहिर यानी कि सहरी का वक्त बाकी है और वो खा रहा था, बाद में उसे पता चला कि भाई सहरी का वक्त खत्म हो गया, तो उस सूरत में जो है वो उसने फौरन खाना रोक दिया तो उसका रोजा हो जाएगा। लेकिन अगर वो खाता रहा या वो जो मुंह में लुकमा था वो उसने जाने दिया और निकाल कर कुल्ली वगैरह ना कर ली तो उस सूरत में उसका वो रोजा नहीं होगा, उस पर कजा होगी। इसी तरह से बादल छाए हुए थे और उससे लगा कि मगरिब का वक्त हो गया है भाई, किसी वजह से अजान सुनाई नहीं दी है, या ये कि उसकी घड़ी का टाइम बताने में प्रॉब्लम हो गया और उसने ये समझ करके गुरूब हो गया और उसने खा पी लिया, उसके बाद पता चला यानी कि बादल छट गए और उजाला नजर आया और पता चला कि अभी दिन खत्म नहीं हुआ, गुरूब नहीं हुआ है, तो उस सूरत में भी उसका रोजा नहीं होगा। हालांकि ये चीजें अब बहुत कम होती है, इसलिए कि आजकल जो है तकवीम निकाली होती है,
اوقات نکالے ہوتے ہیں اور انہی اوقات کے مطابق ہم روزہ افطار کرتے ہیں. تو بہرحال اگر ہم وقت دیکھ کر اور ہماری گھڑی اگر صحیح چل رہی ہے اور اس کے اوقات کے مطابق اگر ہم نے روزہ افطار کیا تو پھر کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر کوئی ایسے مقام پر ہو کہ جہاں پر اسے پتہ نہ چلے اور اس صورت میں اگر بادل چھائے ہوئے ہوں اور اس نے افطار کر لیا, بعد میں پتہ چلا بادل چھٹے اور پتہ چلا کہ سورج تو ابھی نظر آ رہا ہے, غروب نہیں ہوا ہے, تو اس شخص کے لیے چاہیے کہ وہ روزے کی قضا کر لے. اور افطاری یعنی اگر کسی نے اعلان کر دیا کہ بھائی افطاری کا وقت ہو گیا ہے, یا سائرن بجا دیا یا اذان دینا شروع کر دی اور ہم نے افطار کر لیا حالانکہ ابھی وقت نہیں ہوا تھا اور اس سے غلطی ہو گئی, اذان دینے والے سے یا سائرن بجانے والے سے یا اعلان کرنے والے سے غلطی ہو گئی, تو اس صورت میں بھی جتنوں نے روزہ افطار کر لیا ان پر اس دن کی قضا لازم آئے گی, ان کا روزہ ٹوٹ جائے گا, ان پر اس دن کی قضا بعد میں لازم آئے گی. اسی طرح سے ایک یعنی یہ ہے کہ اگر کسی جگہ پر مثال کے طور پر کسی نے بادل چھائے ہوئے تھے اس لیے چاند نظر نہیں آیا اور انہوں نے 30 شعبان پورے کرنے کے بعد پھر رمضان شروع کیا اور اس سے پہلے بھی 30 دن یعنی کہ بادل کی وجہ سے رجب بھی 30 دن کا ہوا تھا, شعبان بھی 30 دن کا ہوا, اب رمضان میں 28ویں یعنی روزے کے بعد چاند نظر آ گیا, 28ویں ہی کے بعد یعنی 28 روزے ہوئے تھے اور چاند نظر آ گیا, تو اس صورت میں اگر یعنی کہ پہلے دونوں مہینوں میں چاند یعنی کہ 30 کے مہینے ہوئے تھے تو اب ہمیں 2 دن کی قضا یعنی کہ 1 دن کی قضا کرنی ہوگی, اور اگر پہلے یعنی کہ 30 کا ہم نے پورا کیا تھا اس سے پہلے ہم نے 29 کا مہینہ دیکھا تھا تو یہاں اس مہینے میں ہمیں 2 دن کی قضا کرنی لازم آئے گی. تو بہرحال جو ہے یہ ہمیں رمضان کے روزوں میں یہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے, اگر کہیں سے کبھی گواہی بعد میں آ جائے کہ بھائی چاند وہاں نظر آ گیا تھا حالانکہ ہم نے 30 شعبان مکمل کرنے کے بعد پھر ہم نے روزہ رکھنا شروع کیا تھا, لیکن پھر کبھی کسی جگہ سے گواہی آ گئی, افریقہ سے, امریکہ سے, انگلینڈ وغیرہ سے گواہی آ گئی, اور گواہی کا مطلب یہ نہیں کہ فون پر بات ہو گئی بلکہ وہاں کوئی آدمی آ کر آپ کے شہر میں آ کر گواہی دے دے کہ بھائی میں نے وہاں چاند دیکھا تھا فلاں تاریخ کو اور وہاں جو ہے اس تاریخ سے شروع ہو گیا رمضان, تو جو ہے اس کی گواہی کے مطابق 1 دن کی قضا ہمیں کرنی لازم آئے گی, تو ہم اس کی 1 دن کی قضا میں کریں گے. اسی طرح سے اگر کوئی شخص یعنی کہ ایک اور مسئلہ میں آپ کو پہلے بیان کر دوں کہ 30 شعبان کو بعد سے بہت سے لوگ جو ہے وہ روزہ رکھتے ہیں, یعنی کہ بدلی کی وجہ سے, بادلوں کی وجہ سے چاند نظر نہیں آیا تو 30 شعبان کو روزہ رکھتے ہیں, اسے یوم الشک کا روزہ کہتے ہیں. یہ یوم الشک کا روزہ جو ہے وہ علماء کے لیے اور خاص ان لوگوں کے لیے رکھنا جائز ہے کہ جنہیں بالکل جو یقین کے ساتھ روزہ رکھیں کہ ہم نفل روزہ رکھ رہے ہیں, جو یعنی کہ یہ اس نیت سے روزہ نہ رکھیں کہ بھائی اگر رمضان کا ہوا تو رمضان کا ہو جائے گا, رمضان کا نہیں ہوا تو نفل ہو جائے گا, تو ایسے لوگوں کے لیے یہ روزہ رکھنا جائز نہیں ہے. یوم الشک کا روزہ جو ہے وہ خالص نفل کے نیت سے لوگ خاص لوگ رکھ سکتے ہیں, عام لوگوں کو نہیں رکھنا چاہیے, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ جنہیں شک و تردد ہو انہیں بھی روزہ نہیں رکھنا چاہیے, اور یہ روزہ خالص اور خالص نفل کی نیت سے رکھا جا سکتا ہے. یا اس شخص کے لیے اس دن روزہ رکھنا جائز ہے کہ مثال کے طور پر وہ ہر پیر کو روزہ رکھتا ہے اور 30 شعبان کو پیر آ گیا تو وہ اس پیر کے دن کا روزہ یعنی روزے کی نیت سے روزہ رکھ سکتا ہے, یا وہ پچھلے کئی یعنی کہ شعبان کے ایک ہفتے سے روزے رکھ رہا ہے اور یہ آخری اس کا شعبان کا دن ہے اور وہ نفل روزہ رکھ رہا ہے تو وہ بندہ رکھ سکتا ہے. عام طور پر لوگ کے جو شک میں مبتلا ہوتے ہیں کہ رمضان ہوگا یا نہیں ہوگا, شعبان ہوگا یا رمضان ہوگا, ایسے لوگوں کو یہ روزہ رکھنا مکروہ تحریمی ہے, وہ گنہگار ہوں گے. تو بہرحال خاص یعنی کہ یہ لوگ روزہ رکھ سکتے ہیں, ان کے علاوہ کے لوگ جو ہیں وہ نہ رکھے. اچھا, یہ ماہ رمضان المبارک میں ہم جو ہیں اگر کسی شخص یعنی آدمی جو ہے وہ اپنی بیوی کے ساتھ دن میں سو سکتا ہے, آرام کر سکتا ہے, اور اس میں ایک بستر پر سونے میں آرام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, البتہ یہ کہ وہ اپنی بیوی سے اس طرح کے معاملات جو عام دنوں میں یعنی کہ کیے جاتے ہیں اس طرح کے معاملات نہ کریں. یا اور اگر کسی شخص کو دیکھیں, ایک حدیث رسول میں آپ کو سناؤں کہ ایک صحابی رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں اپنی بیوی سے اگر دن میں
मुबाशरत करूं, यानी मतलब यह है कि उसे गले लगाऊं या उससे बोसा लूं, तो कोई हर्ज है सरकार ने, यानी कि मैं कर सकता हूं? सरकार ने फरमा कोई हर्ज नहीं, तुम कर सकते हो, तुम्हें इजाजत है। फिर दूसरे साहबी, ये बूढ़े साहबी थे, सरकार ने इजाजत दे दी। दूसरे साहबी आए जो जवान थे और उन्होंने यही मसला पूछा कि क्या मुझे इजाजत है, मैं ऐसा कर सकता हूं? तो सरकार ने मना फरमा कि नहीं, तुम्हारे लिए जायज नहीं है। तो हर वो बंदा, हर वो शख्स के जिसे अपने ऊपर, यानी कि जिसे अपने ऊपर अंदेशा हो कि अगर यानी कि मामलात खराब हो जाएंगे, तो फिर उस सूरत में उसे चाहिए कि वो अपने यानी कि बीवी से दूर रहे, बचे। और अगर ऐसा मामला ना हो तो फिर उसे इजाजत है। अगर कोई बंदा यानी कि किसी के तसव्वुर में हो और अगर उसे एहतमाम हो जाता है, या उसने किसी को देखा और उससे देखता रहा, जानबूझकर देखता रहा और उससे यानी एहतमाम हो गया, मतलब यानी कि इंजाल हो गया, तो उस सूरत में भी उसका रोजा नहीं टूटेगा। हाँ, अलबत्ता उसने यानी कि अगर जानबूझकर इस तरह से इंजाल किया तो उस सूरत में उसका रोजा टूटेगा और उस पर कजा लाजिम आएगी। तो ये इसी तरह से माह रमजान मुबारक में इस तरह के सारे काम करना के जिससे रोजा मकरूह हो, उससे भी बचना चाहिए। मिसाल के तौर पर गाली गलौज करना, या फिल्में ड्रामे वगैरह देखना, या जो है गाने गाना, या गीबत करना, चुगली करना, ये सारे कामों से भी बचना चाहिए कि इससे भी रोजा मकरूह होता है। तो इन सारे उमूर से हमें बचना चाहिए। इसी तरह से बीवी के साथ के मामलात जो हैं उनसे भी बचना चाहिए कि अगरचे उससे यानी कि हमारा रोजा ना टूटे, लेकिन उसके वजह से रोजा मकरूह होता है, तो उससे भी हमें बचना चाहिए। तो ये जो है हमें माह रमजान मुबारक में जब हम रोजे रखें तो जो रोजा के तोड़ने वाली चीजें हैं उनसे बचना चाहिए, और जो रोजे को मकरूह करने वाली चीजें होती हैं उनसे भी हमें परहेज करना चाहिए। अगर आपको रोजों के ताल्लुक से कोई सवाल करना हो तो आप सवाल कर सकते हैं।